टिहरी में अपनी कैंपिंग ट्रिप खत्म करके हम नानी के घर देहरादून आ गए थे। काफी दिन अपना वहाँ डेरा जमाने के बाद हमें लगा अब दिल्ली निकला जाए। घर जाके अपनी अगली ट्रिप की भी तो तैयारी करनी है। टाइसन और मम्मी के वियोग में आंसू बहाने लगा था। पेट्रोल पंप वालों से फ्री में पेट्रोल मांगा तो मुझे साइड आई देने लगे। टाइसन के चटकारे सुन मुझे बिहारी के पकोड़े याद आ गए। हम पकोड़े खा ही रहे थे कि मुझे बहुत तेज हिचकी आने लगी। लगा कि कोई मुझे याद कर रहा है, पर घूम के देखा तो टाइसन की लाल पीली आंखें ऐसे देख रही थी जैसे मैं उसके घर में चोरी कर रही हूँ। उसे पटाने के चक्कर में मुझे उसे अपनी एक पकोड़ी देनी पड़ी। टाइसन को उसका नित्य कर्म करने के लिए नीचे उतारा तो वो बावलों की तरह इधर उधर भागने लगा। ये देखो हमारा घास में घसियाता कुत्ता। किसी को अपना खेत जुतवाना होता है इसे लेके जाना। भगवान भी शायद हमारे देहरादून से जाने पर रो रहा था। अपने भूखे कुत्ते को मैं खाना खिलाई रही थी कि उसे दिखा कि मैं वीडियो बना रही हूँ। मौके का फायदा उठाते हुए इस कुत्ते ने मुझसे रोटी छीन ली। लुटेरे के लुक्स देखो जरा। जैसे ही गाड़ी से उतरे तो इसने दूसरे की स्कूटी की सफाई कर दी थी। घर तो भगते हुए ऐसे गया जैसे घर पहुंच के मम्मी से मेरी शिकायत करेगा। खुजलवा खुजलवा के लाल कर देगा बिल्कुल। इतना प्यार तो मेरे बाप ने मुझे भी नहीं किया।